सो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि इसका वायरिंग के ऊपर वीडियो बनाओ ऐसा करके। तो आज मैं आप लोगों को कंप्लीट इसका वायरिंग बताऊंगा, कौन सा बेस डाला हूं ये भी बताऊंगा, और यहां पे आप लोग देख सकते हो लाइनरें भी है, उसके बारे में भी मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊँगा। तो चलिए अभी बात करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ, ये जो बेस है वो 4 फीट का बेस है और LF7 है, 8, 9 जो भी बोलो, लेकिन इसका जो स्पीकर है वो सीधा सीधा लगा हुआ है। यहाँ पे 2 HF हम लोग डाले हैं, बाकी ये HF बंद रहता है, लाइनरें हैं तो हम लोग HF बंद कर दिए। यहाँ पे एक LED डला हुआ है और यहाँ पे पार लाइट डला हुआ है और यहाँ पे 4 लाइनरें हैं। तो इसमें जो हम लोग स्पीकर डाले हैं वो डाले हैं लगभग 1500, लेकिन वो एक्चुअल में 1200 है, ठीक है। और यहाँ पे डला हुआ है इसमें 400 वाट का स्पीकर डला हुआ है, 80 वाट का HF डला हुआ है। और मैं आप लोगों को वायरिंग दिखाऊं तो अभी ऊपर चल के एम्पलीफायर भी दिखाता हूँ कि क्या क्या हम लोग लगाए हैं। और यहाँ पे जनरेटर आप लोग देख सकते हो, एक जो ये वाला आप जनरेटर देख सकते हो वो है 12 kVA का और ये वाला 10 kVA का। और वायरिंग मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो वायरिंग इस तरह से हुआ है। ऊपर वाला जो बेस है वो एक एम्पलीफायर में हम लोग बजा रहे हैं और नीचे वाला जो बेस है वो एक एम्पलीफायर में। और यहाँ पे जो लाइनरें के लिए अलग से और लगा हुआ है। तो मैं अभी ऊपर चलता हूँ और दिखाता हूँ, और अभी साउंड चेक भी हम लोग कर लेंगे, ठीक है। और हम लोग अभी खुला एरिया में है, क्योंकि खुला एरिया में अच्छे से पता चलता है, इसलिए हम लोग साउंड चेक करने के लिए यहाँ पे खुला एरिया में DJ को रोके हैं और आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं। तो अभी चलते हैं ऊपर, चलो। तो ये देखो, तो यहाँ पे है एक शार्प ऑडियो का एम्पलीफायर है, SP5000, एक MT1201 है, ये देखिए। और यहाँ पे है DBX का क्रॉसओवर, यहाँ पे है स्टूडियो मास्टर का DJX 925 मिक्सर, और यहाँ पे है शार्प ऑडियो का ST7000 और यहाँ पे है SD 9000। तो इसमें जो है हम लोग ऊपर वाला बेस चला रहे हैं और इसमें हम लोग चला रहे हैं नीचे वाला बेस। और ये है अपना एक डेल का लैपटॉप, और ये है शार्प ऑडियो का, इसमें हम लोग चला रहे हैं ये 4 लाइनरें। और यहाँ पे MT1201 है, वो ठलवा है, अभी खाली है, हुआ है। ये इमरजेंसी के लिए अगर बाई चांस कुछ प्रॉब्लम वगैरह हो जाए तो उसके लिए हम लोग रखे हुए हैं। तो अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि एक ये वाला जनरेटर में सिर्फ ये वाला एम्पलीफायर चल रहा है, बाकी सारा सिस्टम ये वाला जनरेटर में चल रहा है। अभी करते हैं साउंड चेक। ये धन्नू जाएगा हैंडल मारने, जावे जाना रे चीज़ आप लोगों को दिखा दिया, वायरिंग वगैरह भी दिखा दिया। और यहाँ पे हम लोग जुगाड़ लगा दिए हैं, आपस में दोनों को साथ कर दिया, इसमें भी वही हाल है। तभी साउंड चेक करते हैं, आप लोग ईयरफोन लगा लेना। गारल चालू करके आना रे, जा रहा तो मैं अब कॉपीराइट क्लेम वाले गाना मत लगा दो।
10 cash, 10 cash.